इस जंडे के लिए उसने अपने बलुदान दियागा भाई जंडे ने पड़ा शांत रखना है जंडा उपर रखना है भारत मता की वीर सहीन वगत्षी वीर सहीन वगत्षी विन्दावार भाजपा प्रदे सद्दैक सोम प्रकास दंखन के आवान पर सहीदों को नमन करने के लिए मेरा रंग दे बसंती चोला कारीकरम के तहत जजर के युवाओं ने जोस्वे उत्सह के साथ तरंगा यात्रा में भाग लिया आपको बता दें कि जजर विजय पहलवान सुरकपुर वे स्तिंदर सरपंच सिलोठी गजराज पहलवान वे मंजीत ने तमाम युवाओं को नित्रतों करते हुए आज एक विसाल काई तरंगा यात्रा का योजन किया जिसमें हजारों की संख्या में युवाओं ने हाथों में तरंगा लेकर और सहीद भगत सिंग अमर रहे के नारों के साथ विजय पहलवान सुरकपुर के कारियलश शुरू की तिरंगा यात्रा जिसमें बच्चे, युवा, जवान और बुढ़े जोस के साथ सहीदों के उनमाद के साथ नारे लगाते हुए नजर आए और पूरा जज़र छेत्र सहीद भगत सिंग अमर रहे के नारों से गुन जुठा आपको बता दे कि भाजपा प्रदेस अदेक्स ओंपरकास दंकर जिसने ये खाँ था कि तमाम हर्याना प्रदेस सहीदी दिवस पर एक साथ मेरा रंग दे बसंती चोला बोलेगा और अपने सहीदों को वीर सहीदों को नमन करेगा इसी के तहत जजर स्तित विजय पहलवान सुरकपुर के कारियाले से शुरू हुई ये तिरंगा यात्रा जो विबिन रास्तों से गुजरते हुई सहीद भगत सिंग चोक जजजर पर पहुँची जहां स्तिंदर सरपंच सोलठी विजय पहलवान सुरकपुर मंजीत और सहीदों की कुर्बानियों का जिनोंने भारत देश की आजादी के लिए अपना बलिदान दिया वीडियो में आप देख पा रहे हैं किस तरह जोस उत्सहा के साथ तमाम युवा वहाँ पर मुजूद रहे और उन्होंने वीर भगत सिंग अमर रहे के नारों के साथ सहीदों को अपनी सरधांजली दी इस अउसर पर जब बात की गई विजय पहलवान सुरकपूर और स्तिंदर सरपंच शिलोठी के साथ युवा मंजीत गजराज पहलवान तमाम युवा वहाँ पर उपस्तित रहे और उन्होंने एक सवर में सहीद भगत सिंग अमर रहे के नारे हुए है और हाथ उठाकर नारे लगाते नजर आ रहे हैं आजादी के मतवालों को नमन करते नजर आ रहे हैं युवाव में जोस्ता जिनोंने कहा कि सहीद भगत सिंग हमारे मन और आत्मा में बसते हैं सहीद भगत सिंग हमारे युवाव की प्रेरणा है सहीद भगत सिंग स हमें उर्जा मिलती है प्रेरना मिलती है जीवन में आगे बढ़कर देश सेवा के लिए कुछ करने की हमें नाज है कि हमने हरियाना में जनम लिया है और आज हरियाना प्रदेश अपने अमर सहीद भगत सिंग को नमन कर रहा है उनकी प्रतिमा पर मालयारपन किया जा रहा है न बोलते हुए गीत गाते हुए जूमते हुए नजर आए